नमस्कार दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि बारिश में इंटरनेट स्लो क्यों चलता है? सो फ्रेंड्स, इसके पीछे वजह है। जब बारिश हो रही होती है और हवा में पानी ज़्यादा होता है, मतलब मॉइस्चर, तो ये ठीक से ट्रेवल नहीं कर पाता है और फिर से नेटवर्क ठीक से काम नहीं करता है। इंटरनेट स्लो हो जाता है इसी वजह से। जब मौसम सामान्य होता है तो रेडियो वेव्स आसानी से हमारे फ़ोन तक आ जाती हैं। मतलब जब हवा में पानी मॉइस्चर मतलब कम होता है, रेडियो वेव्स आसानी से हमारे स्मार्टफोन तक ट्रेवल कर पाती हैं। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा ये फैक्ट? अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।